हाय एवरीवन, आज मिक्सी अल्ट्रा मिक्सी आया है। काम नहीं कर रहा है, साउंड भी आ रहा है और काम भी नहीं कर रहा है। मैं आपको बताता हूँ, जब प्लग लगाता हूँ। काम नहीं कर रहा है, तो मैं आपको बदला के दिखाता हूँ। ऊपर कार में से देखो कैसे जला हुआ है, निकल गया पूरा, प्लेट वगैरह सब निकल गया है, ये खराब हो चुका है। आर्मेचर फिक्स करने के बाद तो चल रहा है। नया आर्मेचर डाला हूँ। फिक्स करना है, फिक्स कर दिया। अभी डन है, ऑन कर रहा हूँ। रिप्लेस आर्मेचर रिप्लेस करने के बाद चल रहा है।